अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम आपका मेरे चैनल पे और वेलकम आपका मेरी नई वीडियो पे। तो आज मैं नई वीडियो लेकर आई हूँ हलीम की, और ऑफ़ कोर्स ये मैंने यौम आशूरा के दिन के लिए बनाई थी और इसी की रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो यौम आशूरा के दिन की स्पेशलिटी और अज़मत बयान करने की हम लोगों को ज़रूरत नहीं, क्योंकि इसका हम सबको ही पता है, हम सबको ही आइडिया है। तो ये कितना अज़ीम कुर्बानी का दिन है, हम सबको ही इसके बारे में बहुत अच्छे से पता है। तो इसी के लिए मैंने ये हलीम बनाई और मैंने बांटी भी, और साथ मैंने बच्चों में जूसेस भी बांटे। तो ये हम लोगों का हमारा एक बहुत इम्पॉर्टेंट डे होता है, तो हमने उसी को ही करना होता है। तो ये चले आए, सबसे पहले हम एक दिन पीछे चले जाते हैं। तो ये मैंने एक रात पहले चने की दाल 2 कप चने की दाल, ये हमने अब सारी जो दालें हैं ये हम भिगो के रखने लगे हैं। ये काम करने के लिए आप कोई सा 1 कप ले लें। पहले वो हमने 2 भर के डाल दिए चने की दाल के। अब हमने इसी के पौना कप माश की दाल, पौना कप मूंग की दाल और पौना कप ये मसूर की दाल। ये सारी जो दालें हैं ये अब बस हमने चने की दाल 2 कप ली है, बाकी हमने वही कप पौना बाकी सारी दालों का लिया है। ये अब हमने जो सारी दालें हैं ये हमने डिप कर देनी है इसमें, पानी डाल के आप अच्छे से इसे डिप कर दें। और अब ये दूसरी तरफ मैंने दलिया ले लिया है, ये गंदम का दलिया है। आप रॉ गंदम भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने गंदम का दलिया लिया है। अब ये दूसरी तरफ मैंने सेपरेट बाटे के अंदर इसको भी डिप कर दिया है। तो ये अब आप ये देख सकते हैं ये डिप है। तो ये हमने एक रात के लिए हमें डिप करके रखना है। ये एक रात के लिए मैंने इन्हें डिप करके रखा है। ये अब सारी दालें जो हैं डिप रहेंगी। अब हम इन्हें सुबह मिलते हैं। तो सुबह जी फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो ये अब जो आप देख सकते हैं दालें सारी रात डिप रहने से अच्छे से सॉफ्ट हो गई हैं कि नेल्स के साथ ही हमारे टूट रही हैं। तो ये अब मैंने अपना पतीला ले लिया है भरा माशाल्लाह से, जिसमें हमें अपनी दाल बनानी है, जिसमें हमने अपनी हलीम बनानी है। तो अब सबसे पहले हमने ये सारा जो दाल थी वो उसी तरह हमने अपने उसमें डाल ली है पतीले में। तो अब हमने इसे पकाना है। इसमें मैंने पानी भी थोड़ा और ऐड कर दिया है ऑफ कोर्स। ये अब इसी तरह जिस तरह हमने इसको रखा है, दूसरी तरफ हम जो है इसमें थोड़ा सा हम नमक ऐड कर देंगे और साथ इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। और ये हल्दी भी हमने डाल दी है। अब हम इसको जो है रख देते हैं पकने के लिए। दूसरी तरफ हमने जो दलिया है वो अब हम रखेंगे। दलिया भी हमने इसी तरह इसको पकने के लिए रख देना है। तो ये अब हमने इसके पानी के साथ ही हमने इसको ऐड कर दिया है। 10वीं मुहर्रम का हमें कहा है ना मैंने पहले भी कि हम इसकी बयान नहीं कर सकते, इसकी स्पेशलिटी, इस अज़ीम दिन की अज़मत। बस हम जो है इस तरह कर सकते हैं। तो ये बहुत कुर्बानी का दिन है। तो चले आएँ, अब ये जो है हमने वो बॉईल हो गई, जो पक गए हैं तो पक गए। तो अब हमने इसको ग्राइंड करना है। ये मैंने अपना ग्राइंडर ले लिया है, इसके अंदर इसको मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। ये हमारा काम आराम से हो जाएगा। दूसरी तरफ जो ये हमारी दाल थी इसमें ये हरी मिर्चें भी हमने डाल दी हैं, और ये अब हरी मिर्चों के साथ जो था पक गई है। अब हमने इसके अंदर ये मेरा जो हैंड मिक्सर के साथ इसको कर रही हूँ मिक्स। आप चाहें तो किसी और चीज़ के साथ भी कर लें, लेकिन यहाँ मैं अपना ये हैंड मिक्सर यूज़ कर रही हूँ। अब हमने इसके साथ इसको सारा अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये अब आप देख सकते हैं हमारी सारी चीज़ें अच्छे से मैश भी हो गई हैं, मिक्स भी हो गई हैं। तो अब हमने अपना ये जो हमने दलिया ग्राइंड किया था ये भी इसके अंदर हमने डाल देना है, और साथ साथ आप करते जाएँ, उसको मिक्स करते जाएँ।
इसके साथ ही आप इसको सारा अच्छे से हैंड मिक्सर के साथ ही मैंने अच्छे से जो दलिया भी डाला है उसको भी उसके साथ ही अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम दूसरी तरफ इसके सालन मतलब कि एक मसाला बनाने की तैयारी करते हैं। तो मसाला बनाने के लिए सबसे पहले मैंने अपनी प्लेट रेडी कर ली थी, जो जो मुझे चीज़ें चाहिए थी, ये जैसे मेरा बोनलेस चिकन, धनिया पुदीना और लेमन, ऑनियन, टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन वगैरह वगैरह। तो ये सबसे पहले इसमें मैंने अदरक, टमाटर, हरी मिर्चें, लहसुन और प्याज ये मैंने डाल दिया है। इसको हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। और दूसरी तरफ मैंने अपनी ये पतीली ले लिया है, इसमें जो हमने मसाला ग्राइंड किया है सारा वो डाल दिया है। और साथ इसमें जो ये मेरा बोनलेस चिकन है ये मैंने इसमें डाल दिया है। तो अब हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले ये मैंने हलीम का जो हलीम मसाला डाला है, ये आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और अब हम इसके अंदर अपने सारे बाकी के मसाले ऐड करेंगे, क्योंकि ऑफ़ कोर्स हम लोग बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं, तो ये मसाला हमारा काम पूरा नहीं करेगा। तो आपने इसी तरह मैंने सबसे पहले सूखा धनिया, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च उसी के हिसाब से ऐड करें, क्योंकि हमने पहले हरी मिर्चें वगैरह भी डाली हैं, तो आपने स्पाइस उसी हिसाब से ऐड करना है। ऑफ़ कोर्स मसाले में भी कुछ स्पाइस होगा ही हलीम मसाले में, तो उसी को हमने अकॉर्डिंग टू दैट, और चिली फ्लेक्स भी हमने डाल दिए हैं। तो ये अब हमने मसाला अपना बनाना है। ये बस अब आप इसको कवर करके पकने के लिए रख दें। दूसरी तरफ अब आपको मैं इसकी लुक दिखाती हूँ कि क्या होगी। तो ये अब आप देख सकते हैं कि हमारे जो सालन की क्या लुक है, हमारे जो मसाला हमने तैयार किया है। अब मैं ये जो है चिकन ऑलमोस्ट कुक्ड है, मेरा तो खैर इस टाइम पका हुआ है। आपने चिकन के पकने का इंतज़ार करना है। इसके अंदर मैंने थोड़ा सा और हमने ऑयल भी ऐड कर दिया। वैसे ये मैं घी यूज़ कर रही हूँ। घी का भी तो एक अपना ही टेस्ट होता है। जब जिस खाने में घी डले ना, उसका एक आप नोटिस करेंगे उसके टेस्ट में एक अलग फ़ील होती है। तो ये मैंने ऑयल भी डाल दिया है। दूसरी तरफ मैंने आप लोगों को क्या कहा है कि आपने चिकन के पकने का वेट करना है। तो यहाँ मैंने कहा है मेरा चिकन पक चुका है। तो अब यहाँ इसको मैं यहाँ निकाल लूँगी, क्योंकि मैंने चिकन हम श्रेड कर लेंगे। तो यहाँ मैंने इसमें से चिकन सेपरेट कर लेना है। तो ये जैसे मैंने कहा है माय चिकन इज़ कुक्ड। तो अब हम इसको मैं एक प्लेट ले लूँगी सेपरेट, उसके अंदर मैं इसको निकाल लूँगी। दूसरी तरफ हमारी हलीम भी जो हमने दालें वगैरह थी वो भी हमारी पक रही हैं, क्योंकि ऑफ़ कोर्स हमने वो सारी अच्छे से मैश कर ली हैं, अपने हैंड मिक्सर के साथ मिक्स कर ली हैं। तो वो अब ये हमारा जो ये चिकन आप देख सकते हैं पक गया है। या आप मसाला रहने दें, बस अपना चिकन निकाल लें कि हमने उसको श्रेड कर लेना है। अब हम इसको अच्छे से श्रेड कर लेंगे। तो चलें आपको मैं एक बार लुक दिखाती हूँ अपनी दालों की जो हमने रखी थी। तो ये अब हमने उस हैंड मिक्सर से अच्छा से सारा मिक्स तो कर लिया। तो अब ये घोटना ले लिया, इस घोटने के साथ हम इसको अच्छे से करते जा रहे हैं। ये हलीम की बहुत मेहनत होती है, बाजू रह जाते हैं फ्रेंड्स। ऑफ कोर्स आप मेहनत करेंगे ही तो आपके खाने में टेस्ट आएगा। ये दूसरी तरफ हमारे बगैर अब हमने इसमें चिकन निकाल दिया हुआ है, तो अब हमारा ये सालन जो है पक रहा है मसाला। तो अब हम ये हमारा चिकन सेपरेट प्लेट में है। तो चले आए अब हम इतने चिकन को करते हैं, श्रेड करते हैं। तो ये दोनों तरफ हाथ चलाने पड़ते हैं, ये भी एक पोजीशन आती है फ्रेंड्स। तो चलें, ये अब हमने अपना जो चिकन है इसको हम अच्छे से श्रेड करते हैं। ये तो आराम से, अब मैंने कहा है हमारा पक चुका है, तो ये अब आप हाथ के साथ आराम से करते जाएंगे तो ये इजीली हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपने यौम आशूरा के दिन क्या बांटा और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। ये तो ज़रूर बताइएगा, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी वीडियोज़ लेकर आ सकूँ। तो यहाँ अब हमने अपना ये श्रेडेड चिकन था वो भी अब हमने अपने मसाले में ऐड कर लिया है, और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए रख देते हैं, ताकि पकने देते हैं, ताकि जो हमारा अच्छे से चिकन है और मसाला है वो सारा मिक्स हो जाए। तो वही मैं कह रही थी, ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप लोगों ने यौम आशूरा के दिन क्या बांटा। मैंने तो कहा है कि मैंने बच्चों में जूसेस भी साथ बांटे इसके। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स, ताकि मैं आप लोगों के लिए और अच्छी वीडियोज़ लेकर आ सकूँ। तो ये अब मैंने कहा है घोटने के साथ हम इसको साथ साथ मिक्स करते जा रहे हैं। अब हमने जो सारा मसाला है
वो इसमें ऐड करना है। तो हमने वो जैसे मैंने कहा है, इसको घोटने के अंदर अंदर हमारा चिकन को थोड़ा 5 मिनट हो चुके हैं। वो अब हम जो सारा मसाला है वो अब हमने ध्यान से आराम से इसके अंदर डाल लेना है। सारा जो हमने मसाला है वो हमने इसके अंदर डाल दिया है। आराम से फ्रेंड्स डालिएगा क्योंकि छींटें बहुत उठती हैं। तो ये अब हमने अपने घोटने के साथ ही इसको मिक्स करते जाना है। आप देखते जाएं, आपको समझ आता जाएगा। अगर फिर भी फ्रेंड्स अगर कोई ऐसा पॉइंट है या कोई ऐसी बात है जो आपको समझ नहीं आई, वो भी आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मैं ज़रूर आप लोगों को क्लियर कर दूँगी। और जो मेरी वीडियोस देखता है ज़रूर अपना कोई ना कोई कमेंट में अपना शेयर करें ताकि मुझे पता चले मेरी ऑडियंस कौन है। और ये अब हमने ये आप देख सकते हैं घोटने के साथ ही हमने सारा मसाला अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो ये अब आप हमारे हलीम की स्टेट देख सकते हैं। अब इसका जो आप इसकी पोजीशन देखेंगे, इसकी क्या आप देख सकते हैं कि क्या है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा गरम मसाला डालते हैं, गरम मसाला। और ये फ्रेंड्स हमारी हलीम तैयार है। अब बस हमने इस मसाले को भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। गरम मसाले को भी घोटने के साथ ही हम करते जा रहे हैं। तो ये अब जो है आपने इसी तरह बस कोई 5 मिनट घोटने के साथ घोटना है और हमारी हलीम तैयार है। कोई भी इसमें मुश्किल काम नहीं था। मैंने कोशिश की है मैं आप लोगों के साथ हर चीज़ सीधी-सीधी ही शेयर करूं। तो चले आए अब हम अपना सर्विंग प्लेट ले लेते हैं, बाउल। ऑफ कोर्स हलीम तो बाउल में ही। तो अब हमने अपना बाउल ले लिया है। ये अब आप इसकी देख सकते हैं स्टेट, इसी स्टेट पे ये डन होगी। तो अब हमने अपना स्पून ले लिया और अब हम अपने ये बाउल में हलीम डाल लेते हैं। ऑफ़ कोर्स हलीम को डेकोरेट करने की भी होती हैं जिनको हम लाज़मात कहते हैं, वो भी हलीम के एक स्पेशल होते हैं। वो उनके बगैर भी हलीम अधूरी है। तो ये अब मैं आपको उसकी भी एक बार अपनी पिक दिखाती हूँ कि मैंने इसकी लाज़मात की भी एक प्लेट रेडी की है। तो ये लेमन एंड अदरक, ये गरम मसाला, फ्राइड ऑनियन और हरी मिर्चें, ये इसकी लाज़मात है प्लेट ये। अब हमने अपने हलीम का बाउल ले लिया है। अब हम इसको डेकोरेट करते हैं ऊपर से। तो आप देखते जाएं, आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले हमने थोड़ा सा स्प्रिंकल किया है गरम मसाला और साथ इसमें हमने अपने ये लेमन के पीसेस रख लिए हैं और साथ ये श्रेडेड अदरक और ये फ्राइड ऑनियन और साथ इसके ये हरी मिर्चें। तो फ्रेंड्स हमारी हलीम तैयार है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ फ्रेंड्स ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगली वीडियो में। और अगर आपको कोई स्पेशल वीडियो चाहिए तो वो भी आप मुझे ज़रूर बताएं, मैं ज़रूर आप लोगों के लिए लेकर आऊँगी। तो ये इसके बाद हमने बांटा सारे मोहल्ले में अपने। तो अब आप भी ज़रूर आपने क्या किया बताइएगा। आपसे मुलाकात होगी।